नमस्ते। मैं डॉक्टर एस.के. प्रजापति, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। यदि आपसे कहा जाए कि बिना परिश्रम व बिना पैसे की किसी की मदद करें या परोपकार करें, तो क्या यह संभव है? शायद जवाब होगा कि नहीं। बिना पैसे व बिना परिश्रम के किसी की मदद नहीं हो सकती। लेकिन ऐसा नहीं है। आप बिना पैसे व बिना परिश्रम के कम समय में किसी की मदद कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, बस वीडियो को एक लाइक करना है व चैनल को सब्सक्राइब करना है तथा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना है, जिससे कि यह जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, जिसे देखकर वह इसका लाभ उठा सकें, वह गलत इलाज से बच सकें। तो आइए चलते हैं सीधे टॉपिक पर। प्रेगनेंसी के दौरान कफ और कोल्ड की कौन सी दवाइयाँ लें जिससे कि जच्चा व बच्चा दोनों स्वस्थ रहें। प्रेगनेंसी के दौरान कुछ ऐसी दवाइयाँ होती हैं जिन्हें खाने से प्रेगनेंसी ख़राब होने का चांस होता है। कभी कभी कुछ दवाइयों के खाने से ब्लीडिंग चालू हो जाती है। कुछ दवाइयों के खाने से बच्चा सुस्त हो जाता है। इसलिए आज मैं कुछ ऐसी दवाइयों के बारे में बताने जा रहा हूँ जो प्रेगनेंसी में पूरी तरह से सेफ़ हैं और इन्हें खाने से आपका कफ कोल्ड भी ठीक हो जाएगा। पहले तो प्रेगनेंसी के दौरान कफ कोल्ड का सिम्टम्स जानते हैं। सिम्टम्स मतलब लक्षण। कफ और कोल्ड में सर में दर्द होना, बदन दर्द करना, नाक से म्यूकस निकलना, खांसी आना, फीवर आना, आदि सभी लक्षण आपको हो सकते हैं। इसके साथ ही थकान, कमजोरी भी महसूस हो सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान यदि आपको कफ और कोल्ड है तो आप जेथ्रिन 250 टेबलेट, इसमें एरिथ्रोमाइसिन होता है, इसको आप सुबह शाम एक गोली ले सकते हैं। इसके साथ ही आपको अगर बुखार है तो आप कालपाल 500 यानी कि पैरासीटामॉल, इसको आवश्यकता अनुसार BD सुबह शाम या TDS तीनों टाइम ले सकते हैं। इसके साथ ही एलर्जी की दवा 1-ऑल लियोसिट्रिजिन को रात में एक टाइम आप ले सकते हैं। इसके साथ ही गैस की दवा OC20 ओमेप्राजोल 20, इसको सुबह खाली पेट आप लीजिए। यदि आपको प्रेगनेंसी के दौरान खांसी भी आती है तो आप हनी टच सिरप जो डाबर कंपनी बनाती है, इसको 10 ml 3 बार यानी कि 2 टीस्पूनफुल TDS लेना है। यह कफ सिरप बहुत ही कारगर है। इसको पीने से आपकी खांसी एकदम बंद हो जाती है तथा किसी प्रकार का साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यह एक आयुर्वेदिक सिरप है। इस तरह से अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें व वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।